सिर्फ इंसान ही ऐसे अकेले प्राणी नहीं हैं जो सेक्स का इस्तेमाल अपने फायदे के लिए करते हैं। वैज्ञानिकों ने ये भी पाया है कि मादाओं का दिमाग नर से बड़ा होता है, खासकर वो हिस्सा जो सोचने और जज्बात पर काबू रखने में काम आता है। लगता है कि वो प्लान करती हैं, चालें चलती हैं और सब कुछ काबू में रखती हैं। नर अपना काम करने के लिए निकल पड़ते हैं और उस चीज की हिफाजत करते हैं जिसे वो अपना समझते हैं। शेरों की जिंदगी गठबंधनों की लड़ाई है और एनसेफू झुंड को सबसे बड़ा खतरा आसपास के शेरों के झुंडों से है। उनका इलाका लुआंगमा नदी के दक्षिणी किनारे पर 60 स्क्वायर किलोमीटर में फैला है। नदी उनके इलाके को घेरे हुए है, जिससे घुसपैठियों के लिए ये एक प्राकृतिक दीवार बन जाती है। सबसे बड़ा खतरा उत्तर दिशा के एक शेर गैंग से है। वहाँ 3 नर हैं, बिना अयाल वाले 3 नर, जिनका एक ताकतवर गठबंधन है। उनकी न सिर्फ तादाद 2 भाइयों से ज्यादा है, बल्कि उम्र और तजुर्बा भी ज्यादा है। अब तक नदी ने उन्हें दूर रोके रखा है, लेकिन जैसे जैसे सूखा बढ़ रहा है, पानी घटता जा रहा है और बहाव थमने लगा है। अगर वो तीनों नदी पार कर गए तो वो इन दोनों भाइयों को उखाड़ फेंकेंगे और जितने भी बच्चे मिलेंगे उन्हें मार डालेंगे। तीनों मादाओं के लिए, जो अभी अभी नया झुंड शुरू कर रही हैं, नदी का गिरता स्तर बहुत बुरे वक्त पर आया है। दूसरी मादा जिसने बच्चा पैदा किया है वो सबसे छोटी है, यानी झुंड की बेटी है। वो पहली बार माँ बनी है और माँ बनने की मुश्किलों से अनजान है। उसने अपनी मांद घनी झाड़ियों में बनाई है, लेकिन जगह का चुनाव गलत किया है। वो नदी के बहुत करीब है और नदी हर तरह के जंगली जानवरों को खींचती है, जिनमें तेंदुए और लकड़बग्घे भी शामिल हैं। झुंड को इन दुश्मन शिकारियों पर नजर रखनी होगी। नर अपना काम कर रहे हैं, आवाज और गंध की दीवारें बनाकर अपने इलाके को सुरक्षित कर रहे हैं। मांद की तरफ बढ़ती सबसे छोटी माँ बहुत बेचैन है। उसे हाल ही में वहां से गुजरे तेंदुए की गंध आ रही है। एक सूखी हुई नाली एक छिपी हुई सड़क जैसी है, जिसका इस्तेमाल मादा तेंदुआ छिपने के लिए करती है। वो दोनों माएं एक दूसरे का जरा भी लिहाज नहीं करती। दोनों अपनी औलाद की हिफाजत के लिए मार भी सकती हैं। तेंदुए का ध्यान इम्पाला पर था, लेकिन अब शिकारी खुद शिकार बन गया है। शेरनी ने साफ कर दिया है कि यहाँ की मालकिन कौन है। वो वापस अपने बच्चों को दूध पिलाने लौटती है। कुछ तो गड़बड़ है। लकड़बग्घे, उसे उनकी गंध आ रही है। एक अब भी आसपास है और घास में कुछ पकड़े हुए है।
मांद खाली है। लकड़बग्घों के आसपास रहने पर उसके तीनों बच्चों को स्वाभाविक रूप से चुप और छिपे रहना चाहिए था। वो झाड़ियों में आगे पीछे तलाश करती है। घंटों बेचैन होकर खोजने के बाद आखिरकार हार मान लेती है। ज्यादातर पहली बार के बच्चे मर जाते हैं। ये सख्त हकीकत है, लेकिन एक अच्छी मां बनने के लिए कड़वा तजुर्बा जरूरी है। वो दहाड़ती है, अपने झुंड के लिए, अपने मरे हुए बच्चों के लिए, गुस्से में, अकेलेपन में, या शायद दुख में।